अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम रोनिन के सबसे बड़े स्पीकर की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, जिसका रिव्यू अभी तक किसी ने भी नहीं दिया। अभी बिल्कुल नया नया इंट्रोड्यूस है। ये रोनिन का सबसे बड़ा स्पीकर आया है जो 80 वॉट्स में इसका बेसर है और इसकी सबसे बड़ी बार भी आपको मिल जाती है। आइए इसको पहले अनबॉक्सिंग करते हैं। The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. तो जैसे कि हमने इसकी अनबॉक्सिंग कर लिया है, ये 80 वॉट्स का स्पीकर और ये बार है। इसके साथ हमें ये कुछ एक्सेसरी मिल जाती है, ये आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। इसके बाद आपको इसका साउंड भी चेक कराएंगे, वीडियो एंड तक जरूर देखना है। ये आपको इसके साथ बड़ा ज़बरदस्त किस्म का रिमोट मिल जाता है, जिसमें आप वॉल्यूम ऊपर नीचे, मूवी मोड, म्यूज़िक मोड और बेस, ट्राइबल ये आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इसके साथ ये आपको बेहतरीन प्रीमियम क्वालिटी में बार मिल जाती है। इसमें ब्लूटूथ मोड, यूएसबी और मेमोरी कार्ड के ऑप्शन भी मिल जाता है। और इसके 80 वॉट्स का रोनिन का ज़बरदस्त स्पीकर है। साउंड जैसे कि इन्होंने अपने हर चीज़ में बड़ी ज़बरदस्त रखी हुई है, तो आपको इसका भी साउंड चेक करवा देता हूँ। वॉल्यूम मैक्सिमम। जैसे कि आपको इसका टेस्ट करा दिया है, बहुत ही ज़बरदस्त साउंड क्वालिटी में है। तो अगर आपको भी ये स्पीकर पसंद आया, आप ऑर्डर करना चाहते हैं, तो अभी fancytech.pk पर रब्ता करें। नंबर भी हमारे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। थैंक यू।